मुसलसल हिचकियाँ को रोकने के लिए आपने देखा होगा अमूमन कि कभी हम कहीं बैठ जाते हैं तो जब हिचकियाँ हमें आने लगती हैं तो हमें अच्छा सा फील नहीं होता। कभी ऐसा मसला हो आपके साथ तो आप फौरी दांत अपने दबाएं और वइज़ा बतश्तुम जब्बारीन, ये आयत आप 7 मरतबा पढ़ें, इंशाल्लाह हिचकी रुक जाएगी। अगर घर में हो तो आप इलायची अपने दांतों में दबा लें, उससे भी हिचकियाँ रुक जाती हैं। अच्छा, बाज़ 1 कप पानी में थोड़ा 1 चमचा चीनी मिला के या रूह अफ़ज़ा या शरबत जो भी होता है आप मीठा शरबत बना के पी लें, उससे भी हिचकियाँ रुक जाती हैं। जो शुगर के पेशेंट हैं वो वइज़ा बतश्तुम जब्बारीन पढ़ लें 7 मरतबा दांत दबा के, और इलायची अपने दांतों में रख लें तो इंशाल्लाह ताला फौरी आराम आ जाएगा।